गुड मॉर्निंग गाइस। आज की शुरुआत हुई है मेथी जीरा और सौंफ के पानी से। फिर व्यू देखते देखते मैंने वो पिया, फिर ड्राई फ्रूट्स खाए। उसके बाद मैंने ब्रेकफास्ट में पिया था चाय और 2 मोनाको बिस्किट्स। उसके बाद लंच से पहले वाला एप्पल साइडर विनेगर पिया। लंच में आज खाया था चपाती, सब्ज़ी, सैलड और दाल। उसके बाद इवनिंग में टी और एक मिलेट कुकी खाया। डिनर में खाया था मैंने खिचड़ी,